कराची से तकरीबन 25 किलोमीटर दूर एक पुरसुकून डैम है जिसको थड्डो डैम के नाम से जाना जाता है, जिसकी खासियत यह है कि इस डैम का आगाज ही खूबसूरत हसीन घने दरख्तों से होता है और हर आया हुआ शख्स ऐसा महसूस करता है जैसे वो सवात में हो। ये जगह बारिशों के बाद दरख्तों की वजह से और भी खूबसूरत लगती है और यहाँ विजिट का सबसे अच्छा टाइम ही बारिशों के बाद है। इस डैम में नहाना सख्ती से मना है, लेकिन आप चाहें तो डैम से थोड़ा ही दूर साफ सुथरे मीठे पानी में नहा सकते हैं। अगर आप इस जगह विजिट करें तो यहाँ की सफाई सुथराई का लाजमी ख्याल रखिएगा। मजीद ऐसी वीडियोस के लिए पहुँच को फॉलो कीजिए।